वेटलैंड में शाम के समय सुंदर पक्षियों का दृश्य। इक्का दुक्का पक्षी अभी पहुंचे हैं। ये देखिए पक्षियों की सुंदर सी आवाज़। सूर्यास्त का समय है, उसके बावजूद भी कुछ लोग यहाँ देखने पहुंचे हैं। ये तमाम ग्राना वेटलैंड जो है नए सिरे से विकसित हो रहा है, फिर भी काफ़ी लोग यहाँ पे पहुंचे हैं।